Assalamu alaikum, grade 6. I hope all of you are fine and doing well and having fun at home. Okay, students, so today we are going to start your grammar lecture and the topic is quantifiers. Okay, students, today your topic is quantifiers and on this topic I will explain all the main points related to this topic. So let's start. Okay, students, so first of all, you have to keep in your mind that what are quantifiers. Quantifiers actually hain kya? So quantifiers are words that express a quantity and modify nouns. Quantifiers jo hain wo aise words hain jo quantity ko express karte hain, jo miqdar ko express karte hain aur jo noun ko modify karte hain. Okay student, quantifiers work with countable nouns, uncountable nouns or with both. Quantifiers जो है वो countable noun के साथ भी work करते हैं और uncountable noun के साथ भी work करते हैं या फिर दोनों के साथ. For example, I have got a little money to see the fair. मेरे पास बहुत कम मिकदार में money है fair means मेला देखने के लिए. A little money, a little is क्वांटिफायर. अब यहाँ पर क्या है कि मनी को एक्सप्रेस करने के लिए वर्ड यूज़ किया गया है, मनी की क्वांटिटी को एक्सप्रेस करने के लिए वर्ड यूज़ किया गया है, दैट इज़ अ लिटल. ओके स्टूडेंट, बिफोर फर्दर डिस्कशन यू हैव टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट आर काउंटेबल नाउंस एंड व्हाट आर अनकाउंटेबल नाउंस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल डिस्कस काउंटेबल नाउंस. सो स्टूडेंट्स, nouns that can be count, एक ऐसे nouns जिनको count किया जा सके, that are called countable nouns. For example, car, cars. So in countable nouns, singular can be and plural can be. कोई एक चीज़ भी कोई किसी एक चीज़ को भी count किया जा सकता है और एक से ज़्यादा चीज़ों को भी count किया जा सकता है. You can count them, for example, a car, three cars, some cars. Have you got it, students? Now next is uncountable nouns. ऐसे noun जिनको count ना किया जा सके. For example, sugar. Can you count sugar? आप sugar को count कर सकते हैं कि एक sugar है या ज़्यादा sugar है, एक sugar है या दो sugar है? No students, you will not count it. So what you will add with it? Sugar always can be used as a singular. Sugar को हमेशा हम singular के तौर पर use करेंगे, plural के तौर पर use नहीं करेंगे. You can't count them. आप उनको count नहीं कर सकते. For example, two sugar and three sugar. You need quantifiers. आपको quantifiers की ज़रूरत है उनको count करने के लिए. For example, a bit of sugar. बहुत कम मिकदार में sugar. या for example, two spoons of sugar. या दो चम्मच sugar के. Okay students, so this is how you can count nouns that are countable and uncountable. Okay students, now I am going to explain quantifiers. So quantifiers are words used to tell about number or amount when the exact amount is not known or not specific. Quantifiers aise words hain jo ke kisi cheez का नंबर या अमाउंट को एक्सप्रेस करने के लिए, बताने के लिए यूज़ किए जाते हैं जब किसी भी चीज़ के बारे में उसकी एग्जैक्ट अमाउंट का हमें पता नहीं होता. फॉर एग्जांपल, सम, फ्यू, एनी, एवरी, मैनी, मोस्ट, ईच, सेवरल, अ लिटिल, मोर, प्लेंटी एंड नो. दीज आर सम वर्ड्स दैट आर कॉल्ड क्वांटिफायर्स. ये ऐसे वर्ड्स हैं जो चीज़ों की क्वांटिटी को शो करते हैं, जो चीज़ों के नंबर और उनकी अमाउंट को शो करते हैं. So first point is the quantifiers much, little and less are used with uncountable nouns. अब आप लोगों को uncountable nouns का तो पता है, ऐसे nouns जिनको count नहीं किया जा सकता. For example, sugar, rice, stars. Okay students, so quantifiers में जो word much, little और less है ये हमेशा use किए जाते हैं uncountable nouns के साथ. On the other hand, the quantifiers many, few and fewer are used with plural countable nouns. अब यहाँ पर क्या है जो quantifiers many हैं, few हैं और fewer हैं, ये plural countable nouns के साथ use किए जाते हैं. Okay students, next if we talk about
थिंग्स दैट आर सिंगल और इंडिविजुअल. जब हमने किसी सिंगल चीज़ या किसी अलग अलग चीज़ के बारे में, इंडिविजुअली चीज़ के बारे में हम बात करते हैं, देन यू यूज़ ईच. तो आप क्या उसके लिए यूज़ करते हैं? ईच. बट टू टॉक अबाउट थिंग्स टुगेदर, लेकिन अगर चीज़ों के बारे में इकट्ठे बात की जाए और एज अ ग्रुप या ग्रुप की सूरत में, यू यूज़ एवरी और ऑल. तो आप क्या उसके लिए यूज़ करते हैं फिर? एवरी और ऑल. फॉर एग्जाम्पल, ईच चाइल्ड प्रिपेयर अ डिफरेंट एक्ट फॉर द कॉन्सर्ट. फॉर एग्जाम्पल कि हर बच्चे ने जो है वो कॉन्सर्ट के लिए डिफरेंट एक्ट को प्रिपेयर किया. सो इन दिस सेंटेंस ईच इज शोइंग द इंडिविजुअलिटी ऑफ चाइल्ड. चूंकि इस सेंटेंस के अंदर चाइल्ड जो है वो एक है, वो इंडिविजुअली बात की जा रही है, तमाम बच्चों की अलग अलग इंडिविजुअली बात की जा रही है, सिंगली बात की जा रही है, दैट्स व्हाई वी आर एडिंग ईच विद इट. एंड नेक्स्ट सेंटेंस इज एवरी चाइल्ड परफॉर्म्ड इन द कंसर्ट, हर बच्चे ने. अब यहाँ पर हमने क्या किया, सब बच्चों को टुगेदर करके उनके बारे में बात कर रहे हैं, सो दैट्स व्हाई वी आर एडिंग एवरी विद इट. सो अ पॉइंट रिलेटेड टू इट इज अ प्लूरल वर्ब इज यूज्ड विद ऑल. जो प्लूरल वर्ब है वो यूज़ किया जाता है इन सब के साथ. फॉर एग्जाम्पल, ऑल रोड्स आर अंडर रिपेयर्स, जितने भी रोड्स हैं आर अंडर रिपेयर्स. ऑब्वियसली जब हम आल के बारे में बात करेंगे तो हमारा जो वर्ब होगा वो भी प्लूरल बन जाएगा. फॉर एग्जाम्पल, आल हो जाएगा अंडर रिपेयर. नेक्स्ट पॉइंट इज अ सिंगुलर वर्ब इज यूज विद ईच एंड एवरी. फॉर एग्जाम्पल, अब सिंगल जो वर्ब है वो यूज़ किया जाता है ईच और एवरी के साथ. फॉर एग्जाम्पल, ईच एंड एवरी रोड इज अंडर रिपेयर. तो हम ईच और एवरी जब यूज होगा तो हम वर्ब लाइक इज यूज करेंगे. नेक्स्ट इज यू कैन यूज ऑल बट नॉट एवरी विद अनकाउंटेबल नाउन्स. अनकाउंटेबल नाउन के साथ आप ऑल यूज कर सकते हैं बट एवरी यूज नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल, जेन लाइक्स ऑल म्यूजिक. जेन जो है वो हर किस्म का जो म्यूजिक है वो पसंद करता है. आप ये नहीं कह सकते कि जेन लाइक्स एवरी म्यूजिक. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट पॉइंट इज Either and neither are usually used with singular verbs. ये जो दो words हैं either और neither, ये use किए जाते हैं हमेशा singular verb के साथ. You use either when you speak about one or the other. Either आप तब use करते हैं जब आपने बात करनी हो ये चीज़ या ये चीज़. और you use neither when you mean not one nor the other. और neither आप तब use करते हैं जब आपने बात करनी हो ना ये और ना ही ये. नेक्स्ट पॉइंट इज टू टॉक अबाउट टू थिंग्स टुगेदर, यू यूज बोथ. जब आपने दो चीज़ों के बारे में बात करनी हो तो आप वर्ड यूज करते हैं बोथ. फॉर एग्जाम्पल, बोथ द कैट एंड द डॉग बिलोंग टू जेम्स. यू यूज अ प्लूरल वर्ब फॉर विद बोथ. और आप जो बोथ वर्ड है उसके लिए प्लूरल वर्ब को यूज करेंगे. नेक्स्ट इज यू यूजली यूज अनदर विद सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स. सिंगुलर जो सिंगल काउंटेबल नाउन होते हैं उनके साथ आप वर्ड यूज करते हैं एन अदर. फॉर एग्जाम्पल, शैल आई पास यू एन अदर स्लाइस ऑफ केक. नेक्स्ट इज एन अदर इज ऑल्सो यूज बिफोर द वर्ड फ्यू और विद नंबर्स. फॉर एग्जाम्पल, गिव मी अनदर फ्यू मिनट. एन अदर का जो वर्ड है वो फ्यू से पहले भी यूज किया जाता है या नंबर से पहले भी. फॉर एग्जाम्पल, गिव मी अनदर फ्यू मिनट्स या गिव मी अनदर थ्री मिनट्स. ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट पॉइंट इज अनकाउंटेबल नाउन्स आर नॉट यूज्ड विद द इनडेफिनेट आर्टिकल्स ए और एन. अनकाउंटेबल नाउन्स हैं चूंकि उनको हम काउंट नहीं कर सकते, तो उनके साथ हम लोग जो है वो इनडेफिनेट आर्टिकल ए और एन का यूज नहीं करेंगे. दे मे बी प्रोसीडेड बाय क्वांटिफायर सच एज सम, एनी, नो और अ लिटल. उनके साथ हम लोग क्या ऐड करेंगे? सम, एनी, नो या फिर लिटल. क्वांटिफायर्स मे कंसिस्ट ऑफ more than one word as in quantifiers जो हैं वो एक लफ्ज़ से ज़्यादा भी के तौर पर भी यूज़ किया जा सकता है. फॉर एग्ज़ाम्पल, प्लीज़ पास मी अ ग्लास ऑफ वाटर. अ ग्लास ऑफ क्या है? क्वान्टिफायर है. तो ये एक वर्ड से ज़्यादा भी हो सकते हैं. ओके स्टूडेंट्स, सो दिस वॉज योर टूडेज लेसन. आई होप यू हैव अंडरस्टैंड यू हैव अंडरस्टूड नाउ ऑल द कंसेप्ट्स रिलेटेड टू दिस टॉपिक. So in next lecture, we will move to exercise. Okay, students, take care.